الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز میں سب پڑھیے صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ بلند آواز میں پڑھیے صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم دے بعد انتہائی واجب القدر واجب الاحترام حضور محترم علماء کرام نعت خوانہ نشیر لسان بانیان محفل نقیب محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی زی احتشام حاضرین و سامعین کرام اج دا اے پاکیزہ اجتماع بس سلسلہ عظیم الشان سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ دیس جامعہ مسجد گل بہار دے اندر انعقاد پذیر ہے میں انتہائی شکر گزارا اج دیس محفل مبارکہ دے تمام بانیان دا خصوصاً برادر عزیز جناب محترم المقام محمد عمران غنی صاحب محمد فیضان غنی صاحب محمد عرفان غنی صاحب جنہاں نے اپنے مرحومی دے اصحال ثواب دے واسطے اس عظیم و شان محفل مبارکہ دا ایک مرتبہ پھر انعقاد فرمایا دعا گو ہاں کہ رب تعالیٰ انہاں دے تمام مرحومین دا اور خصوصاً جناب عبدالغنی مرحوم صاحب انہاں دے بزرگوار جناب محمد شریف صاحب حاجی محمد سعید صاحب جناب حاجی محمد صدیق محمد اشرف انہدی تائی جان سکینہ بی بی احمدہ بی بی اور جتنے بھی دیگر انہدی عزیز و اقربات دونوں دیکھتے رشتہ دار اس دار فانی نے چھوڑ کے دار بقا چلے گئے عمر دا ٹکٹ اور اس محفل اور اس سارے اہتمام دا ثواب اللہ انہوں نے پہنچا کے انہدی درجات دی بلندی فرمائے قیامت والے روز اللہ کریم انہوں نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام دی شفاعت کبرہ نصیب فرمائے بھائی عمران غنی صاحب تمام برادران دی والدہ دا سایہ اللہ کریم انہاں دے سر تے ہمیشہ سلامت رکھے بیٹی نبی اللہ صحت کاملہ والی عمر خضری نصیب فرمائے
भाई मोहम्मद इमरान साहेब पूरा साल माशाल्लाह राबता रख दिन, प्यार कर दिन, मोहब्बतों का इजहार कर दिन, बैरूने मुल्क रह के और रह के भी गैरां दी धरती ते सीने दे अंदर नबी पाक दा मोहब्बत रखना, इश्क रखना और हर साल हजूर दे मिलाद दी महफल सजाना, यकीनन इस बात दी निशानी है कि ना उते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी निगाहे रहमत है, हुजूर दी निगाहे अनायत है, रब ताला कबूल फरमाए, अल्लाह तबारक व ताला इन्हां नूं बार बार इसादत नसीब कीती रखे। वक्त काफ़ी गुजर गया, आप अहबाब ने मुल्के पाकिस्तान दे अजीम सना खान भी माशाल्लाह समात कीते। मेरी कोशिश है कि मैं आप अहबाब नूं थोड़े वक्त विच ज्यादा गुफ्तगू अर्ज कर देवां। भाई इमरान साहब मैनूं कह रहे सन कि तुसां अपने पीरखाने आस्थान आलिया चूरा शरीफ तक तकरीर की थी ते सानू कोई सुना दे, तो मैं इंशाल्लाह उल अजीज उस ही उनवान दे तहत चंद गुजारशात आप अहबाब नूं खुश गुजार करना। भाई मोहम्मद शाहिद लब्बा साहेब हाफिज साहब मैं देख रहा माशाल्लाह बैठे, डॉक्टर साहब बैठे, अल्लाह तबारक व ताला ये नूरानी चेहरे हमेशा सलामत रखे, रब ताला सारे दा उना जाना कबूल फरमाए, हर कदम ते रब ताला सारे नूं नेकियां दी ज़खीरे अता फरमाए। कुरान मजीद फुरकान हमीदी आयत मुबारक पढ़ी, रब ताला ने इरशाद फरमाया कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। फरमाया मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम लब खोलो तो मिठा जा बोलो, इरशाद फरमा दियो बिफ़ज़लिल्लाह अल्लाह दे फजल दे नाल, व बिरहमतिही और उदी रहमत दे नाल, फबिज़ालिका फलयफ़रहू चाहिदा एवे कि तुसी जशन मनाओ। हुवा खैरु मिम्मा यजमाउन फरमाया ये तुहाडे जमा कीते माल नालों बेहतर है। इस आयत मुबारक दे अंदर रब ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ महबूब तुसी फरमा दियो कि जदों अल्लाह दा फजल ते उहदी रहमत हो जाए चाहिदा है कि तुसी जशन मनाओ, फल यफरहू। अल्लाह ये नहीं फरमा कि जदों मैं फजल ते रहमत करां ते फल यरकऊ रुकू करो, फल यसजुदू सजदे करो, फल याबुदू इबादत करो। अल्लाह ने फरमाया जब मैं फजल ते रहमत करां फिर जशन मनाओ। पता चले आ कि आ जेड़ा मस्जिद च सानू भाई इमरान ने बिठाया, ये भाई इमरान ने नहीं बिठाया, सानू अल्लाह दे कुरान ने बिठाया, क्योंकि अल्लाह फरमा रहे जब मैं फजल ते रहमत करां फिर जशन मनाओ। गिरामी कदर हजरात इस आयत मुबारक च अल्लाह ने दो चीजों का जिक्र फरमा, फजल और रहमत। अरबी दे कायदे दे मुताबिक अगे सीगा तस्निया दा आना चाहिदा सी, अल्लाह ने उलाइका नहीं फरमाया ज़ालिक फरमाया, ज़ालिक वाहिदा सीगा है। हालांकि फजल ते रहमत चीजा दो ने मगर अगे ज़ालिक सीगा वाहिद है। अल्लाह दसना चाहता है कि जेडे फजल ते रहमत दा जशन मनाना है वह फजल ते रहमत दो नहीं एक ही ज़ात है। ज़ात के लिए अर्ज की थी या अल्लाह ए ते पता जान गया कि फजल ते रहमत होवे ते जश्न मनाना है, ते जरा ए भी फरमा दियो कि फजल की है ते रहमत की है। पढ़ा कुरान भाई, बोलो भाई गुलबहार वाले जिवें हुजूर दा जिक्र सुन के तुसी बोलदे हो उंज बोलो सुभान अल्लाह। नहीं भाई मैं जदों भी गुलबहार आया मैं कदे तुहाडी सुभान अल्लाह वालों मायूस नहीं गया, आशकां दा पिंड है हुजूर दे दीवानियां दा गांव है, मैंने पता है कि रात के 2 बज के तकरीबन इस वेले बंदा सुभान अल्लाह कहन जोगा रहिंदा ते नहीं, मगर तुहाडी मेहरबानी है जो हुण बोलो सुभान अल्लाह। मैं दुआ करना या अल्लाह जेड़ा उच्चा बोले तुसी सारे आमीन फरमाओ, उलमा साहब मेरी दुआ कबूल हो जाए, या अल्लाह जेड़ा उच्चा बोले अज तो बाद अपनी अम्मी नो अम्मी जी कहे करे ते अबू नो अबू जी कहे करे, अपना भी ते नाल दे दा भी हाथ चुक जेड़ा इस तो उच्चा बोले 5 वक्त दा बाद जमात नमाजी हो जाए, हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले उहदा उमरे दा टिकट निकल आवे, हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे। जोर तुसी कोई नहीं लगा रहे, जिहड़ा इस तो उच्चा बोले वह रमजान शरीफ आ गए अपने अबू नाल उमरा करके आवे, हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले उहनूं जागदे महफिल च हजूर की जियारत नसीब हो जाए, या अल्लाह जिहड़ा उच्चा बोले उहदे सगीरा ते कबीरा गुनाह माफ करवा दे। फरमाया
ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا परवरदिगार ने फरमाया मैं अपने यार नु नबी भी बनाया शहीद भी बनाया अपने यार नु मुबशिर ते नज़ीर भी बनाया अपने यार नु दाई लल्ला ते सिराज मुनीरा भी बनाया अल्लाह फरमाया बाबा सिरिल मुमिनी परवरदिगार ने फरमा ईमान वाले मुबारक होवे अर्ज की दिया लकड़ी का दिया मुबारक पिया देना है फरमाया भी अल्लाह लहुम मिन अल्लाह फदलन कबीरा अल्लाह ने फरमाया ईमान वाले मुबारक होवे तो हाडे कोल मेरा यार मेरा बड़ा फजल बन के आ गया जी अल्लाह ने फरमाया फदलन कबीरा फरमाया मेरा बड़ा फजल कमली वाला अर्ज की दिया लल्लो औलाद नु फजल समझ देने अल्लाह ने अपने यार वाला अपनी रहमत दा इशारा कीता फरमाया ज़ालिका फज़लुल्लाह युतीही मन यशाउ वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम परवरदिगार ने फरमाया आ मेरा कमली वाला मेरा फजल है अर्ज की दिया लल असी तेनू फजल समझ दे रहे हैं अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु ज़ुल फ़ज़ल फरमाया मैं फजला वाला मां फजल दे मुहम्मदी ज़ात है अल्लाह ने जद यार दे फजल दा जिक्र फरमाया फरमाया फलौला फ़ज़लुल्लाह अलैकुम व रहमतुहु लकुंतुम मिनल ख़ासिरीन परवरदिगार ने फरमा जे मेरा यार तेरा फजल बल के ना आंदा तुसा घाटे च रह जाना सी अर्ज की दिया ल पता चल गया तेरा फजल कमली वाला है अर्ज की दिया ल तेरी रहमत कौन है अल्लाह फरमाया वा मैं अरसलना के इल्ला रहमतल लिल आलमीन परवरदिगार ने फरमाया मेरा फजल भी कमली वाला मेरी रहमत भी कमली वाला फरमा वज़कुरु निमतल्लाह अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन फअल्लफ बैन कुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिमतिही इख्वाना अल्लाह ने फरमाया मेरा फजल भी कमली वाला तेरी रहमत भी कमली वाला तेरी नेमत भी कमली वाला अर्ज की दिया ल कोई औलाद नु फजल समझदा है कोई कोठी नु फजल समझदा है कोई माल नु फजल समझदा है कोई कार नु फजल समझदा है अर्ज की दिया ल अपने यार नु केड़ा फजल दे के भेजे आई अल्लाह फरमाया कमली वालिया किसे नु मैं एक फजल अता कीता किसे नु मैं दो फजल अता कीते किसे नु मैं तीन फजल अता कीते फरमाया मादा देने ना बाले आओ तेनु मैं दे के फजल नहीं भेजिया तेनु बना के जिदा फजल भेजिया है जिधरों जिधरों लगदा जावेगा फजल कर दई जावे फरमाया सोने तेनु दे के नहीं तेनु असा बना के फजल भेजिया है फरमाया तू जिधरों लगदा जावेगा फजलां दे छट्टे मार दई जावेगा फिर जिधरों लगदा गया ओ बाही फजलां दे छट्टे मार दे गया गिरामी कदर हजरात इजाजत देवो ते किसे आशक दी कलम दी नोक ते रख के रंग पेश करा अच्छा जिन्नू लगदा ना मेरे ते कमली वाले दा फजल ओ बोलो सुभान अल्लाह हाथ खड़े इस वास्ते बार बार करवा रहे हैं कि मैनू पता लगे मैं हजूर दे जिंदा ते जाग दे दीवाने च बैठा वा आशिके दा तर्जमा करके कहंदा फजल रबुल उला और क्या चाहिए फजल रबुल उला और क्या चाहिए और क्या चाहिए फजले रे बुलोला और क्या
ਲਈ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸਿਰਫ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਹੱਥ ਨੀਚੇ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਨਾ। ਮੰਗਤੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸਦਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਸਖੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਕਾਸੇ ਭਰ ਦੇਣਾ। ਅਸੀਂ ਆਇਆ ਸਖੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਇਆ ਮੰਗਤੇ ਬਣ ਕੇ ਖੈਰਾਤ ਮੰਗਣ, ਤੇ ਖੈਰਾਤ ਕਾਦੀ? ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਮੰਗਣ ਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਦਾ ਦਈਏ ਨਾ, ਸਦਾ ਦਈਏ ਤੇ ਸਖੀ, ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਸਖੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੋਂ ਮੰਗਤਾ ਖਾਲੀ ਟੁਰ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੂਹੇ ਨੂੰ ਲਾਜ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਇਆ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਵੀ ਸਖੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ, ਉਹ ਮੰਗਤੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦੇ। ਤੋ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜੀਏ ਫਜ਼ਲ ਗੁਲੋਲਾ ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਮਿਲ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ, ਮਿਲ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ, ਮਿਲ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ। ਨੌਜਵਾਨੋ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਫਜ਼ਲ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਜਿਧਰੋਂ ਜਿਧਰੋਂ ਲੰਘਦਾ ਜਾਵੇਗਾ ਫਜ਼ਲ ਕਰਦਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਤਵੱਜੋ ਬਈ ਮੇਰੇ ਵੱਲ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੁਝ ਦਿਹਾੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਰਾਤ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਰਾਤ ਲਾਵਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਬਈ। ਬਣੀ ਇਸਰਾਇਲ ਮੱਛਲੀਆਂ ਪਕੜਦੇ ਸਨ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੱਛਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਕੜਨੀਆਂ, ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜੁਮੇ ਦਾ ਦਿਨ ਦਿੱਤਾ, ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਹਫਤਾ ਤੇ ਈਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਅਤਾ ਕੀਤਾ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾ ਕੇ ਜੁਮਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਈਦ ਦਾ ਦਿਨ। ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਨਾ, ਮੱਛਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਕੜਨੀਆਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਫਜ਼ਲ ਸੁਣਾਵਾਂ ਲੱਗਾ, ਫਜ਼ਲ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਨੂੰ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਈ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਫਜ਼ਲ ਸੁਣਾਓ। ਫਜ਼ਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੱਛਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਪਕੜਨੀਆਂ, ਤੇ ਉਧਰ ਮੱਛੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦਰਿਆ 'ਚ ਜਾਣਾ ਵੀ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਫਤੀ ਅਹਿਮਦ ਯਾਰ ਖਨੈਮੀ ਗੁਜਰਾਤੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲਈ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨੁਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ 40 ਦਿਨ ਰਹੇ ਨਾ, ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੱਛਲੀਆਂ ਉਸ ਮੱਛਲੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸਨ। ਜਿਹੜੀ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ 40 ਦਿਨ ਰੱਬ ਦਾ ਨਬੀ ਯੂਨੁਸ ਰਵੇ, ਮੱਛਲੀਆਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਲਈ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਮ 'ਚ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ 9 ਮਹੀਨੇ ਵਸ ਕੇ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਸ ਮਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲੀ ਦਾ ਤਵਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਇੱਧਰ ਮੱਛਲੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦਰਿਆ 'ਚ ਜਾਣਾ ਵੀ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ, ਉੱਧਰ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਮੱਛਲੀਆਂ ਨੇ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਪਕੜਨੀਆਂ। ਯਹੂਦੀ ਜਦੋਂ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਗਏ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਇਤਨੀਆਂ ਮੱਛਲੀਆਂ, ਤੇ ਮੱਛਲੀਆਂ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ 'ਚ ਮੂੰਹ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਮਛੇਰਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਡੋਲਦੇ ਨੇ। ਆਖਿਰ ਸਿਆਣੇ ਬੈਠ ਗਏ ਤੇ ਸਿਆਣੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਕਿ ਦਰਿਆ 'ਚ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਲੈ ਆਓ, ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਸੇਨੇ 'ਚ ਹੌਜ਼ ਬਣਾ ਲਓ, ਟੈਂਕੀਆਂ ਬਣਾ ਲਓ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੱਛਲੀਆਂ ਆ ਕੇ ਟੈਂਕੀਆਂ 'ਚ ਭਰ ਜਾਵਣਗੀਆਂ ਤੇ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਪਕੜ ਲਵਾਂਗੇ। ਨੌਜਵਾਨੋ, ਬਿਆਨ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹਫਤੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੱਛਲੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਹਨ ਤੱਕ ਆ ਗਈਆਂ, ਟੈਂਕੀਆਂ ਤੇ ਹੌਜ਼ ਭਰ ਗਏ। ਯਹੂਦੀ ਬੜੇ ਰਾਜ਼ੀ ਕਿ ਅਸਾਂ ਹਫਤੇ ਦਾ ਅਦਬ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਮੱਛਲੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਵੀ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਪਕੜ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਲਵਾਂਗੇ। ਮਗਰ ਜੋ ਹੀ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਤਲੂ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਮੱਛਲੀਆਂ ਇੱਧਰ ਆਈਆਂ ਸਨ, ਉਸੇ ਰੱਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ
वापस लौट गई। अल्लाह की कुदरत ने जलाल आया कि ना मेरी हुक्म अदूली की थी, ना मेरी गल नहीं मनी, हफ्ते का अदब नहीं किया। अल्लाह ने रिजा फरमा कूनू की रादतन खासी, परवरदिगार ने फरमा बंदर बन जाओ। यहूदियां दिया शक्लां बिगड़ गई, कुछ बंदर बन गए कुछ सूर बन गए। नौजवान जब तुसी भी काम नो रात नो आउंदे हो, अपने कमरे दे आईने दे सामने खलो जाया करो, अखियां बंद करके सोचिया करो। मैं बचपन च केड़े गुनाह करदा रहा, मैं जवानी च केड़े गुनाह पिया करना, मैं बड़े पेजे केड़े गुनाह पिया करना। सारी जिंदगी दे गुनाह याद करके अख खोल के आईना वे, जे तेरी शक्ल नहीं बदली फिर मोहम्मद दुरूद पढ़िया कर, क्योंकि रब तेरे वल नहीं पिया वेखदा, इते यार नू यार दा मुंह पिया मारदा। उन्हें एक गुनाह कीता के हफ्ते वाले दिन मछलियां पकड़ लिया। अल्लाह ने सूर ते बंदर बना दिते, केड़ा गुनाह जड़ा असी नहीं कर रहे, ते शक्ल नहीं बिगड़दी। भाई इमरान गनी ए फजल नहीं कमली वाले दा। अच्छा जिन्हों लगता बोले सुभान अल्लाह, मेरा दिल करता मैं पहले तर्जमा करवा के देवा इस फजल दा। हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह को आरिफा दे सुल्तान इसे ही फजल दा जिक्र फरमाया ना, आ जेड़ा फजल साड़ियां शक्लां नहीं बिगड़न देता, असी दुध च पानी भी पाई जाने हैं, एक कौम सूद भी खाई जा रही, केड़ा गुनाह जेड़ा असी नहीं करते पर शक्ल नहीं बिगड़ती। एक करम है मुस्तफा दा, आ फजल कमली वाले दा। आरबा दे सुल्तान ने फरमाया बे बिस्मिल्लाह, इसमे अल्लाह दा एवी कहना भा सरबर आलम छोट सी आलम सारा हूँ हद बे हद दुरूद नबी ते जे दाए पसारा हूँ मैं कुर्बान ना थी दाहो जिना मिलिया नबी सुहारा। असी सारे गुल बहार वाले कट्ठे होके ते इलाके दे थानेदार कोल टुर जाइए ना, आखिए क्या रात तुसा एक कातिल पकड़िया ते साढ़े आखे छोड़ दियो, छड़ दे बेगा। असी आखिया डकेत पकड़िया साढ़े आखे छोड़ दियो, कदे भी नहीं छोड़ेगा। पढ़े लिखे बैठे हो, असी ते सारे इकट्ठे होके ते थानेदार तो एक बंदा नहीं छुड़ा सकते। उदे फजल तो सदके ना जावा जिन्हें रब तो सारे छुड़ा लेने ने, ए फजल नहीं होता। डॉक्टर साहब एक दिन अबू जाल मिलिया मेरे नबी नू, भाई इमरान गनी अबू जाल मिलिया मेरे नबी नू एक दिन गली विच, कहन लगा तू नबी है? फरमा जी। कहन लगा सच्चा? फरमा सच्चा। अबू जाल इतना लईन कह लगा कि तू सच्चा भी है ते मैं तेनू नहीं मनदा, ते अज करना अपने रब नाल गल, जे तू सच्चा नबी है ते अपने रब नू कह के मेरे पत्थरां दी बारिश मेरे ते कर दे, अज अपने रब नू कह के मेरे ते अजाब नाजल कर दे। बहुत बड़ा चैलेंज अबू जाल ने मेरे नबी नू कर दिता, कह लगा जे सच्चा नबी है ते अज मैं तेरा दुश्मन ना, मेरे ते पत्थरां दी बारिश करवा। ए मेरे नबी असरा करके आसमान वल वेख्या ते अर्ज कीती, ए कहंदा जी पत्थरां दी बारिश करो ते अजाब भी नाजल करो। उतू जवाब की आया, पढ़ा कुरान। बे मुर्शद नाल मैं कदे बोलिया नहीं, मुर्शद वाला बोले सुभान अल्लाह। जिदी मां ने अल्लड़ बल्लड़ बावे दी लोरी ते पाले चुप रवे, जिदी मां दरूद दी लोरी ते पाले बोले सुभान अल्लाह। ए मस्जिद फिजामा तुहाडी सुभान अल्लाह दी आवाज ना अगले साल तक गूंजदियां रहन, इंज बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह ने रिजा फरमाया फामतिर अलैना
حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَبِئْتِنَا بِعَذَابٍ عَلِيمٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ अल्लाह ने रिजा फरमाया कमली वाले एक कहता मेरे ते पत्थरां दी बारिश करा दे मेरे ते अजाब नाजल करा दे अल्लाह ने फरमाया कमली वाले करतूतां दे दियां इंज दियां ने एदे ते मैं पत्थरां दी बारिश भी कर देवां एदे ते अजाब भी नाजल कर देवां अल्लाह फरमाया पर सुनिया वसदा मक्के च तू आवें तेरे होंदियां पत्थरां दी बारिश आ जाए तेरी रामा दी चादर ते दाग लग जांदा जेड़ा कमली वाला काफिरां दा मरना बर्दाश्त ना करे ओदा फजल बर्दाश्त करेगा कि मेरा गुलाम दोज़ख च सड़ जावे अल्लाह फरमा सोणिया अजाब ते भेज देवा अवे इतना भी अजाब इन अलीम अजाब भेज देवा पर किवें भेजा एदे वल वेखां के तेरे वल वेखां फजल नहीं कमली वाले दा आ जड़े अजाब नहीं आ रहे गुल बहार आउन वाले हो मैनू मिंबर वाले रसूल दी कसम है होरे साडियां करतूतां वेख के ते अजाब ते होरे टूरी पैंदे ने इते फजल ही ओ कमली वाले दा जिदा गुंबद खिदरा वेख के अजाब वापस लौट जांदे जिदे गुंबद खिदरा दी हरियाली वेख के अजाब लौट जांदे आदम अलैहि सलाम नु अल्लाह ने बना के जदू शैतान नु फरमाना सजदा कर कह लगा नहीं करना अल्लाह फरमा क्यों कह लगा अना खैरु मिनहु मैं एदे नालो चंगा मैं एदे नालो चंगा आ जड़ी मैं है ना इन्हे शैतान नु शैतान बनाया सी मैं पहली बार जिन्हें लफज मैं बोलिया उस शैतान कह लगा मैं इहदे नाल चंगा ताइयों बाबा फरीद गंज शकर ने फरमाया कि मैं अपनी नूं मार के ते दुमी हथी कुट फिर भरे खजाने रब दे फरीदा दुमी हथी लुट पर पहले मैं अपनी नूं मार ए मैं की है कदे गौर किया जे किसी बंदे दी अल्लाह ना करे उंगली टुट जावे तो लोग पुछन की हाल है कहंदा है उंगली टुट गई शुक्र मैं बच गया अख निकल गई शुक्र मैं बच गया लत टुट गई पर शुक्र मैं बच गया पता चलिया ना उंगली मैं ना अख मैं ना लत मैं ना हड्डी मैं कोई होर है ओ मर जाए समझ सारा कुछ ही बच गया इंसान दी मैं मर जावे शैतान कहन लगा कि मैं तेरे नाल चंगा मैनू सजदा नहीं करना अल्लाह ने फरमाया फखरुज मिन हाफा इन्नक रजीम व इन अलैका लानत इला यौमिद्दीन फरमाया जा कयामत तक तेरे ते लानत बरसदियां रहणगियां मरदूद हो गया निकल जा मेरी बारगाह विचों शैतान टुरिया ना ते मुड़ मुड़ के ना ते हजरत बाबा आदम मल वेखे मैं तुहानू फजल सुनावा लगा मुड़ मुड़ आदम मल वेखे अल्लाह फरमाया जालिमा की वेखना मेरे आदम अल जरा आना वापस एडे गुस्से नाल क्यों वेखना कहन लगा रब्बा मैनु तेरी इज्जत दी कसम कहा फबइज्जतिक लउवियन्नहुम अजमईन मैनु तेरी इज्जत दी कसम मैं इस आदम ते दी औलाद को बदला लवांगा फरमा किवें बदला लवेगा शैतान कहन लगा या अल्लाह मैनु तेरी इज्जत दी कसम असी नबे सादी जिंदगी तू देवेगा सारी जिंदगी बंदा मेरे नाल रवेगा कलमा भी तेरा पड़ेगा आदम दा पुत्र गुनाह इंज दे करेगा तू कयामत ने इन्हां नूं दोज़ख च सट्टेगा मेरा बदला पूरा हो जाएगा अल्लाह फरमा ज़ालिमा ठहर जाओ जे तू मेरी इज्जत की कसम उठाई है फरमाया मैनू भी अपनी इज्जत की कसम है असी नबे साल की जिंदगी ते मैं देवांगा मेरा बंदा सारी जिंदगी तेरे आखे लगदा रहेगा पर जदों आखिरी वेला आवेगा ओदे दो अखा च दो अथरू आउणगे मैनू इज्जत की कसम है माफ कर देवा मैं भी माफ कर देवांगा आ फजल नहीं कमली वाले दा सारी जिंदगी गुनाह कीते एक अथरू ते सारी जिंदगी दे गुनाहां दी माफी मिल जाए क्यों ए फजल है कमली वाले दा मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए
अल्लाह ने फरमाया कलम जी मौला फरमा लिख तकदीरा लिख नून वल कलम वा मा यस्तुरून कलम लोहे महफूज ते तकदीरा लिख रही अर्ज की थी या लकी लिखा फरमाया आदम दी उम्मत दा कानून लिख या लकी लिखने फरमाया कानून ए वे के जेड़ा नेकी करेगा जन्नत च जावेगा ते जेड़ा गुनाह करेगा दोजख च जावेगा कलम ने लिखे अर्ज की थी आगे के लिखा अल्लाह फरमाया हजरत इब्राहिम दी उम्मत दा कानून लिख या लक कानून की है फरमाया कानून ए वे के नेक जन्नत च जावणगे ते गुनाहगार दोजख च जावणगे कलम ने लिखे अर्ज की थी आगे की लिखा अल्लाह फरमा लिख हजरत मूसा दी उम्मत दा कानून या अल्लाह इन हां दा कानून की है अल्लाह ने रिजा फरमा कानून हो ही पुराना है नेक जन्नत जान के गुनाहगार दोजख च जान गए अर्ज की थी या अल्लाह आगे की लिखाओ अल्लाह ने फरमा लिख दाऊद दी उम्मत दा कानून लिख अर्ज की थी या अल्लाह इन दा कानून की है अल्लाह फरमा कानून पुराना ही है नेक जन्नत जान गए गुनाहगार दोजख च जान गए अर्ज की थी या अल्लाह आगे की लिखाओ फरमा ईसा दी उम्मत दा कानून लिख अर्ज की थी या अल्लाह इन दा कानून की है अल्लाह ने फरमा कानून पुराना ही है कि नेक जन्नत च जान गए गुनाहगार दोजख च जान गए कलम ने लिख अर्ज की थी आगे की लिखाओ फरमाया लिख मुहम्मद दी उम्मत दा कानून लिख कलम ने पूछिया ही नहीं आप ही लिखन लगी अल्लाह ने फरमानी कलमे ठहर जाओ की लिखन लगी आई अर्ज कर दिए या अल्लाह ओही लिखन लगी आ जो सारे नबियों दी उम्मत वास्ते लिखे आए अल्लाह ने फरमानी कलमे ठहर जाओ इथे कानून बदलना है अर्ज की थी या अल्लाह इना दा कानून की है फरमाया लिख उम्मत गुनाहगार रब बख्शन बदल देता कानून ही बदल देता। शबे बरात आ रही है ना तैयारी मैं नाल नाल थोड़ी करवा दे वन नौजवानों की फजल जे कमली वाले दा कि तुहाडे ते मेरे वाल नहीं रब पिया वेखदा रब माही वाल वेखे जांदा है नौजवानों एक दिन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला नहु मदीने दी गली च जा रहे शराब दे नशे च एक नौजवान मदीने दी गली च धुत शराब दे नशे च लगा आ रहा ते शराब दी बोतल बगल च रखी अचानक ओदी निगाह हजरत उमर फारूक दे चेहरे ते पई ना उन्हों ख्याल आया जे उमर फारूक ने मेरे हाथ च शराब की बोतल देख ली तो मैनू नशे च वेख लिया तो उमर की तलवार ने कदे अपने ते बेगाने का फर्क किया ही नहीं इन्हें तो गर्दन ही उड़ा दे उन्हें दाएं बाएं वेख्या कोई गली मिले तो दौड़ जावा पर कोई गली ना मिली तो तुहानू पता जो बंदे नू कोई राह ना मिले फिर उन्हें रब का राह ही मिलता है उन्हें वेख्या उमर फारूक करीब आ गए ना तो अखां च अथरू आ गए तो रो के उन्हें इंज करके आसमान वल वेख्या हाथ जोड़ के कहंदा कदे अज बचावे ना कदे अज बचावे ना आसमान वल वेख के रो के कहन लगा मेरे गुनाहां तेरा की बिगाड़े है कहन लगा रब मैं मनना बड़ा गुनाहगार हूं पर कंडिया वाले दरख्त नु कंडे ही लग देने फलां वाले दरख्तां नु फल ही लग देने मैं ते गुनाहां दे कंडे बीज बैठा तू ते रहमत दे फलां वाले रहमत दे फल लगाई जाओ नाले आसमान वाल वेखदा नाले रोंदा है ते अर्ज करदा है फजल तेरे दी आस करीमा और उम्मीद ना कोई सदका अपने पाक नबी दा बख्श खता जो होई इधर हजरत उमर फारूक करीब आ गए उन्हें नाले रोंदा ते नाले ना शराब दी बोतल उते उन्हें इस तरह करके ना ते कपड़ा रोपेट लिया अदर तुमरे फारूक करीब आए थे आपनु पता सी ये शराब पींदा है आप उन्हें डांट के फरमाते ने कितों आ रहे हैं ऐसी हजरत उमर फारूक की हैबत उदे दिल उते छा गई
जिसम कप कप आंदा ते नाले कह लगा हजूर मैं ओ ओ ओ ना मैं जी दूध लैके पियांदा सा की लैके दूध लैके आ रहा सा हजरत तुमने फरूक फरमांदे ने दूध किथे कह लगा जी आ बोतल च फरमा कपड़ा क्यों लपेटे है कह लगा जी वो दूध गर्म बड़ा सी ना तो बोतल पकड़ी नहीं सी जा रही हजरत उमर फारूक ने फरमा कपड़ा उतार वो नाले बोतल तो कपड़ा उतारे ते नाले रोवे ते रो के आसमान वल वेख के कह लगा अज बचावे ना मेरी मिल्लत दे नौजवान जब उन्हें चादर बोतल तो उतारी ते हजरत उमर फारूक ने वेख्या के बोतल विच गर्म गर्म दुध आपने एक बारी बोतल वाल वेख्या एक बारी ओदे वाल वेख्या ते दुध वाल वेख के फरमान लगे पता तेनू भी है ते पता मेनू भी है फरमाया मैं भी मुहम्मद दे सकूल दा पढ़िया मैनू सच्ची दस ए कीता किया ओदी अपनी भी चीख निकल गई रोके ते आसमान वाल वेख के कहन लगा तरला ही कीता एवें तरला ही कीता हजरत उमर ने उन्हें फड़ के सीने लगा के रखे मत्था चुम के फरमाते ने सच्ची तौबा की आ फरमान लगे अज रब ने मैनू दसिया कि उमर जे सच्ची तौबा कर लईए ते जेड़ा रब शराब दा दुध बना सकता है वह गुनाहां दीआं भी नेकियां बना सकता है ये फजल ने कमली वाले दे एक तौबा करे जिंदगी दे सारे गुनाह ही माफ ने नहीं ते कयामत दे दिन लग पता नहीं जाना जो मेरे नबी का फजल होना है आला हजरत फरमाते ने मेरे नबी ने इंज दोज़ख दे किनारे ते जदों खड़े हो के ते हुज़ूर ने कहना तू मिलाद मनाउंदा सा ते सुभान अल्लाह घर जाके बोलिया जे मैनू पता कई बेली अल्फी ला के आउंदे ने अज मौलवी टिल ला ले मैं नहीं बोलना जेड़े बगैर सलाह दे आयो बोलो सुभान अल्लाह जिन्हों एक बारी भी लगदा ना मैं सारी जिंदगी पलिया ही हुज़ूर दे लंगर ते वह बोले सुभान अल्लाह क्योंकि जिदा खाइए ओदा गाइए जड़ा हजूर दी तकसीम चो खांदा उच्चा बोले सुभान अल्लाह आला हजरत फरमान ए मैं तुहानू फजल दसा मेरे नबी ने फरमाना तू जी मैं मिलाद मनांदा सा इस तरह मेरे नबी इशारा करके फरमाना चल चल जन्नत च उन्हें जन्नत वल टुरना ते हजूर फरमाना तू दुरूद शरीफ जी या रसूल अल्लाह रोज पढ़दा सा आला हज़रत फरमांदे ने इंज मेरे नबी उंगली दा इशारा करके कहने चल जन्नत उन्हें दोज़ख चो निकलना ते जन्नत वल टुर पैना तू जी मैं ग्यारहवीं खांदा भी सां ते पकांदा भी सां जी हजूर ने फरमाया तू किसी वली दा बेअदब ते नहीं नहीं या रसूल अल्लाह मैं तुहाडा ते तुहाडे महबूबां ते मुहिब्बां दा मुहिब चल जन्नत जन्नती खलोते होंगे ना जिन्हें नेक जिन्हें कदे गुना कीता ही नहीं उन्हें नेका ने वेखना जी कमली वाला गुनाहगारां नाल बड़ा प्यार करी जांदा है जिहड़े वेले गुनाहगारां ने दोज़ख चो निकल के जन्नत वल जाणा है ते राज नेक खलोते आणगे गुनाहगारां नूं पकड़ के कहणगे बेलिया ए दो चार गुनाह उधारे देवी मैं भी मुहम्मद दी शफात लैणी दो चार गुनाह उधारे देवी मैं मुस्तफा दी शफात लैणी क्योंकि मेरे नबी दी शफात है ही गुनाहगारां वास्ते साडे दरवाजे ते लिखे हुंदा चीमा उस चट्टा उस राजा उस जट उस बट उस मेरे नबी दे दरवाजे ते पता की लिखया है जिन्ना वेख्या उन्हां नूं पुछो जिन्ना नहीं वेख्या उन्हां नूं मैं दस देवां अल्लाह सारे दे नसीबां च करे जदों बाबू सलाम च हजूर दे रोजा नंबर वन सलाम करन जाईदा ना ते राह विच जदों मेरे नबी दे हुजरे दा दरवाजा आउंदा ना जिन्नूं रोजा तुम मिर्यादुल जन्ना कहंदे ने उत्थे मोटे लफ्ज़ां च सोने दे नाल मेरे नबी दी हदीस पाक लिखी है हजूर दी हदीस लिखी है शफाअती लि अहलिल कबाइर मिन उम्मती साडे दरवाजे ते चीमा चट्टा हाउस लिखिया हुंदा है ते नबी पाक दे दरवाजे ते लिखिया मेरी शफाअत मेरी उम्मत दे वड्डे वड्डे गुनाहगारां वास्ते मौज नहीं लग जानी गुनाहगारां दी हजूर फरमाते ने मेरी शफाअत है ही वड्डे वड्डे गुनाहगारां वास्ते है ही वड्डे गुनाहगारां वास्ते
नौजवानों असी क्यों ना उस नबी दा मिलाद मनाइए जेड़ा खुदा दा ऐसा फजल बन के आया, दुनिया ते भी फजल, कबर च भी फजल, हशर दे दिहाड़े भी फजल। ते जदो आई ना मेराज दी रात आ जड़ी गुजरी ते अल्लाह ने बड़ी वार आख्या महबूबा जी मंग जो मंगने, जिन्नी वार अल्लाह फरमा मंग उन्नी वार आख्या रब्बे हवली उम्मत तेरे फजल तू सदके जावा। आओ मैं फजल दी एक गल अर्ज कर देवा। मैं मशहूर वाकया मैं हमेशा सुनाना जदों मैं फजल दी गल करा। हिजरत दी रात ते मक्कियों टुर पे दो राही, एक सिद्दीक ते दूसरा रब दा वाही। गारे सौर च तीन दिन ते तीन रातां गुजार के जदों मदीने वल टुरे ते अचानक रात मेरे नबी नूं भुख लगी। हजूर ने फरमाया अबू बकर यार कुछ खावण लई है, अर्ज कीती या रसूल अल्लाह खाना ते मुक गया। आओ कखां दी कुली नजर आ रही ते इजाजत होवे ते कुछ खावण लई लैके आवां। फरमा चल दोवें यार कट्ठे चलने। दरवाजा खड़काया ते माई बाहर आई। हजरत सिद्दीक अकबर फरमावन लगे, माई जी असीं मदीने दे मुसाफिर हां ते कुछ खावण नूं मिल जाए, भुख लगी। माई ने जदों हजूर दे चेहरा अनवर वल वेख्या ते माई रो के आसमान वल वेख के कहण लगी, कदे एडा गरीब ना ना बना दो, एडे सोहणे परौणे कदे खाली ना जाण दे दे। माई हाथ जोड़ के कह लगी, बड़ी गरीब हाँ, मेरे घर खावन लिए कुछ नहीं, ते माफी करया जे। हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते ने, माई जी तुसी रोमो ना ते असी टुर जाने। नबी करीम ने फरमाया, अबू बकर यार जाना क्यों है? अर्ज की थी, यार रसूल अल्लाह माई कहती मेरे घर खावन लिए कुछ नहीं। हजूर ने फरमाया, माई कहती है ना घर खावन लिए कुछ नहीं, ओ मैनू माई दे वेड़े एक बकरी भी नजर आती है। बीबी बकरी दुध नहीं देंदी पर जे तू इजाजत देवे ते असी दुध चो लईए। मेरे आका ने इना फरमाया, माई ना कखां दी कुली दे दरवाजे चो हट गई, नाले हटे ते नाले लबा च पई आखे, आख्या भी ये दुध नहीं देंदी, फिर कहंदे ने चोल लईए। चोई जांदी जे ते चोलो। इन्ना कह के माई कखां दी कुली दे दरवाजे चो हटी ते मेरे नबी दरवाजे च खलोगे। गुलबहार दे नौजवानों हुण रंग की है, बकरी अपने गोडियां ते सिर रख के बैठी ते होरे कदू दी बैठी। पर जदों मेरे नबी खलोए ते बकरी सांस ते सांस च हवा ते हवा च नबूवत दी खुशबू गई ना, ते बकरी सिर चुक के कहंदी है, किधरे ओए ते नहीं आ गया ओ जिदियां 1,24,000 नबी उड़ीकां कर दे गए। बकरी निगाह उठा के मेरे नबी वल वेख्या, हुण हजूर बकरी वल ते बकरी हजूर वल, हजूर बकरी वल ते बकरी हजूर वल। ए इंज करके ना मेरे नबी ने बकरी नूं इंज इशारा कीता। तुहानूं याद है ना बकरी जदों बोलदी है ते मैं करदी है। मेरे नबी जदों इशारा कीता ते बकरी हजूर वल वेख के कहंदी है, जी मैं। जुमला जाया कर देता है, जी मैं। हजूर ने फरमा, हां तू। दूसरा इशारा कीता ते बकरी कहंदी है, वे सोहणिया मैं। फरमाया, हां तू। तीसरा इशारा कीता, बकरी कहन लगी, वे कमली वालिया मैं। फरमाया, हां तू। रो के कहन लगी, जदू जवान सदो ते देंदी रही आओ, जदू कमली वाले आ दुध देंदी सा, सारे पुछदे रहे ने, अज वडेरी हो गईयां पुछदा ही कोई नहीं, इस वास्ते कहनियां किते तू किथे है। ते रो के कहन लगी, मैं कोजी मेरा दिल परसों ना आवा, ते मैं किवें उसनू भावा, हू बेड़े बेरे ओ वड़दा नहीं, कई लख वसीले पावा, हू ना मैं सोनी तेना पल्ले, ते मैं किवें यार मनावा, हुई ओ फिक्र हमेशा
ऐसी बाहों की तेरों दी ना मर जावा। मेरे नबी इशारा कीता ते बकरी उठ के हजूर दे कदमा ते बोसा देता। मेरे आका ने अपने यदुल्ला वाले हाथों से बकरी दी खेरी ते फेरे। हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते ने मैं वेख्या बकरी च इतना दुध भर गया कि उदियां पिछलियां लत्तां आप ही खुल गईयां। हजरत सिद्दीक अकबर माई वाल वेख के फरमाते ने माई जी जरा बर्तन ले आया जे। हुण माई नाले कखां दी कुली च बर्तन लैन जावे ते नाले लबां च पई आखे आख्या भी ये दुध नहीं देंदी। फिर कहंदे ने पांडा लिया। माई नूं ख्याल आया जे दे भी लिया ते किन्ना कु देवेगी। नौजवानों माई ने एक प्लेट लेके आई, कटोरी एक थाली लेके आई। नबी पाक ने थाली रखे जदों बकरी दा दुध धोया तो प्लेट भर गई। हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते ने माई जी बर्तन होर ले आया जे। हुन माई डोल ले आई भर गया, देगची ले आई भर गई। हुन माई बर्तन ले आउंदी जावे ते हुजूर भरी जा रहे, माई ले आवी जावे ते हुजूर भरी जा रहे। माई जीओ अंदर गई बाहर ना आवे। हजरत सिद्दीक अकबर आवाज दे के फरमाते ने माई जी ए पांडा ले आओ ना। ते माई दे अंदर आवाज आई किथों ले आवां, मेरे पांडे ही मुक गए ने। अज माई दे बर्तन मुक गए ते बकरी चो दुध ना मुके। भाई फजल आया ना, अल्लाह फरमाया तू जिधरों लंघदा जावेगा फजल करदा ही जावेगा। मेरे नबी ने आप दुध पीता, हजरत सिद्दीक अकबर नो पिलाया, माई नो पिलाया ते मदीने वाला मदीने वाल तुर पिया। ते माई ना कखां दी कुल्ली दे बाहर खलो के शाम तक मेरे नबी दी टोरी वेखदी रही। केड़ा रंग देवन कद सरू जे वेख लवे ते दिल विच पिया शर्मावे। चाल के जिधरू टुरदा जावे चानन ही करदा जावे। नबी पाक मदीने टुर गए ते माई दा खामद अबू माबद, इस माई दा नाम है उम्मे माबद। जब शाम नु खामद आया ना बकरियां चार के, उन्हों कुली च अजीब जा नूर नजरी आया ते बीवी नु कहन लगा लगदा कोई आया सी। माई कहन लगी हाँ गैब लगैब दे देसों आया एक कालियां जुल्फां वाला। दो घड़ियां मेरे मन विच रह के कर गया नूर उजाला। शोहर बीवी नु कहन लगा किवें दा सी, कहन लगी तेनु की दसा किवें दा सी। कहन लगा खुज ते दस ना किवें दा सी। आ जेड़ा माई ने जुमला बोलिया ना सारी महफल दा निचोड़े। शोहर कहंदा किवें दा सी, ते माई कहंदी ओदे वर्गा कोई होवे ते दसा एवें दा सी। ओते बस आप ही अपने वर्गा है। कहन लगा खुज ते दस ना किवें दा। हुण माई मेरे नबी दा हुसन अपने शोहर नु सुनावण लगी। मौलाना गुलाम रसूल आलमपुरी रहमतुल्लाह अलैह दे कलम दी नोक ते रख के अर्ज करा। आप फरमांदे ने माई कहन लगी की दसां ओ ते दंद मुठियां दियां हैं लड़ियां ओदे रामा विच हूरा रैन खड़ियां ते अखां विच गुदरती सुरवे दिधारी दिलानों इंज कटदी जीवें कटारी जिगर दिल बंदिया माई मीनादार ते बाबल है ओ प्यारी फातिमादार कदीमी शहनशाह अली घराना हुसैन हसन दावा लजपाल नाना ते मदीने शहर दे विच रहन वाला खुदा दे अर्श ते आए जा पैन वाला। सोने का नाम की सी, कह लगी हा है नाम पूछन दा ते चेता ही नहीं।
माई नू ख्याल आया मेरे शोहर ने मारना ते डांटना सोने दा नाम क्यों नहीं पूछया। कोलों ही हजूर दा नाम रख के कहंदी अज साडे घर ना मुबारक आया सी। कौन आया सी? या अल्लाह जेड़ा उच्चा बोले ओदे घर भी आ जावे। कौन आया सी? मुबारक दा मानी बरकत वालों ने बरकत वेखी ना नबी दी, कह लगी मुबारक आया सी। शोहर कह लगा फिर आज तो बाद मैं बकरियां चारन दूर कोई नहीं जाना, फिर कदे मुबारक आवे ते मैनू बुलावी फिर मैं मुबारक वेखन आवांगा। शाम नू घर आके पूछना मुबारक आया सी, कहना नहीं आया ते कहना खाना फिर खावांगे, पहले मुबारक दी को गल ही सुना। माई रोज ओही गल सुना देनी क्योंकि माई कोल है ही ओ। वेला गुजरता जा रहा, उम्मे माबत फरमा दी एक दिन मैं अपने पिंड दी दुकान तो सौदा लैन गई ते सौदा ना मिलया। बच्चे नूं गली नूं लगाया ते टुरी टुरी मदीने दी गली आ गई। मदीने दी मंडी चो खरीदारी पईआं करदीआं ते बच्चा उंगली हिला के कहिंदा अम्मा ओ वे कौन पिया जांदा ई। हजरत सिद्दीक अकबर मदीने दी गली च गुजरदे, माई कहिंदी ए कौन है ते बच्चा कहिंदा अम्मा ए उस दिन मुबारक दे नाल आया सी। माई गरीब आगे कहन लगी मैं मुबारक किथे। हजरत सिद्दीक अकबर फरमाउन लगे माई केड़े मुबारक दियां गल्लां करनी है। कहन लगी ओ जड़ा तेरे नाल आया आप टुर गया है, मेरी कुली च चानन खत्म नहीं हो रहा। फरमाया आ माई तेरा मुबारक मिला के ले आवा। माई मेरे आका दी बारगाह च आई, सारा दिन दीन करदी रही, जद शाम होई कलमा पढ़ के घरे आ गई। ओदा खावां दा बकरियां चार के आया, ओनू कुली च जे पहले दिहाड़े वाल नूर नजरी आया। कहन लगा लगदा मुबारक आया सी, कहन लगी मुबारक नहीं आया अज मैं गई सा। कह लगा मैनू क्यों नहीं बुलाया, कह लगी फिकर ना कर घर वेख आईया बुबा वेख आईया, जद दिल करेगा जाके मिल आवांगे। साडा मुबारक ओ है जिन्हों जग मुहम्मद कहंदा। पता चलिया अल्लाह ने अपने महबूब नू फजल बना के भेजा। अल्लाह फरमा फजलन कबीरा, सोनिया मेरा सब तो बड़ा फजल तू है, मैं जिदे ते भी फजल करना तेरे सदके करना। अगर भाई इमरान गनी ते अज फजल है, ये सारा फजल है मुस्तफा दा, मेरे ते तुहाडे ते जेड़ा फजल है ये फजल है कमली वाले दा, क्योंकि अल्लाह ने अपने महबूब नू फजलन कबीरा बना के भेजे। असि आ जेड़ा महफल सजा के बैठे हैं ना, उसे फजल का शुक्रिया अदा करना आया कि या अल्लाह तेरा शुक्र है तो अपना महबूब फजल बना के सानू गुनाहगारां नूं अता कीता। अल्लाह ताला दी बारगाह च दुआए अल्लाह भाई इमरान गनी साहब दे वालिद गिरामी अब्दुल गनी साहेब इन्हां दे दीगर जितने भी अजीज होकर बाद दुनिया तो चले गए, अल्लाह उन्हां दीआं कबरां नूं मुनव्वर फरमाए। भाई उमरे दे टिकट दा ऐलान होना है, तमाम मां बाप शिरकत रखो।